ये है राम और लखन, जिनके पास कार एक और मंजिल अनेक। कहाँ छोटे? चाबी दे दो भाई, मुझे दोस्तों के साथ घूमने जाना है। और मुझे बंदी के साथ। ओए तेरा फोन बंद क्यों है? राम तुम्हारा फोन क्यों बंद है? अरे बाबा! जिसका फोन सबसे पहले चार्ज होगा वही गाड़ी लेके जाएगा। ठीक है। अब वो 100% होने ही वाला होगा, तब तक कोई 100 लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों के साथ जाऊंगा।